दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक एग्जॉटिक टार्टल है, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है। ये इसका कैरापेस पैटर्न है और प्लास्ट्रॉन का पैटर्न आप देख सकते हैं। लगता है ये मेल है क्योंकि इसका नाखून जो है बहुत ही नुकीला है और बहुत ही लंबा है। तो इसका आप फेस देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव। तो ये कौन सा स्पीसीज़ है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं।